आज बड़ी आनंद वाली बात बताती हूँ कि हम जब भक्ति मार्ग में होते हैं तो बहुत ही आनंद रहता है। इस मार्ग में प्रेम और आनंद दो का संगम है। हम एक किसी भी ईश्वर को मानते हैं, इष्ट को मानते हैं और उनकी भक्ति में अपने मन के भाव से गाते हैं और मस्त हो जाते हैं। पर जब ये भाव भी हमें पता, भाव तो पता है पर मंत्र का शक्ति का भी पता हो कि कैसे ये संचालित हो रही है हमारे शरीर में, तो और आनंद आएगा। जैसे हम कहते हैं राम, तो होता ऐसा है कि लोग राम व्यक्ति को, राजा राम का ध्यान करते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन राजा राम आपके अंदर हैं, राम आपके अंदर हैं, राम का जो केंद्र है राम, वो आपका पेट है, मणिपूरक चक्र। यहां से ऊर्जा संचालित होती है ऊपर, और जो माँ और ना है वो माथे पर स्थित है। तो एक चक्र चलता है पेट से ऊपर माथे तक, माथे से पेट तक, एक ऐसा सर्कल चलता है, ये ऊर्जान्वित करता है। तो जब हम कहते हैं हरे राम, तो राम हम वहां ध्यान दे रहे हैं, पर यदि हम अपने ऊपर भी ध्यान दें कि हम अपनी ऊर्जा को अपलिफ्ट कर रहे हैं, राम राम, और हरे हरे, सिर्फ हरे नहीं हारे भी है, यानी राम हमारे सारे कष्ट को ले जाता है, हरता है, और हरे राम हरे राम हरे राम। तो एक ईश्वर का रूप है हरे, और एक हमारे कष्टों को भी हारता है यानी ले जाता है। तो जब हम इस तरह गाते हैं हरे राम और उन्माद के साथ, तो एक ऊर्जा जो हमारे अंदर चलती है वो यूनिवर्स के साथ जुड़ती है, और जब आनंद के साथ हम गाते हैं तो हमारे हृदय में से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं वो बढ़ते जाते हैं। तो जब गाएं तो आनंद और भाव और अपनी ऊर्जा को समझते हुए गाएंगे, तो आप बहुत जल्दी मोक्ष की तरफ चलेंगे, आप बहुत ही आनंद में रहेंगे। ऐसे ही कृष्ण, अब कृष्ण प्रेम ही क्यों, जब हम कृष्ण का नाम लेते हैं तो हमारे मन में प्रेम ही क्यों आता है, कृष्ण को प्रेम से ही क्यों जोड़ा गया, क्योंकि कृ जो शब्द है वो हमारे हृदय से निकलता है और फिर वो हमारे माथे पे, माँ और ना, ये सब वहां पे ऊर्जा उत्पन्न करती है। तो हृदय से जब हम कहते हैं कृष्ण, तो प्रेम प्रस्फुटित होता है, और ये कृष्ण जब मेरे सारे कष्टों को हर ले, हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण, तो एक तरफ हम ईश्वर मुहूर्त में याद करते हैं और एक तरफ हम ये भी कहते हैं कि वो हमारे कष्ट को हर ले, ले जाए और हमें आनंद प्राप्त करवाए। तो इस तरह जब आप करोगे तो आप देखोगे कि आप जीवन में बहुत आनंदित होगे। धन्यवाद।